एक गांव में एक दयालु गाय रहती थी। उसके पास एक छोटी सी बिल्ली भी रहती थी। दोनों अच्छे दोस्त थे। गाय रोज हरी घास खाती और बिल्ली उसके पास बैठकर दूध पीती। एक दिन तेज बारिश होने लगी। बिल्ली ठंड से कांपने लगी। गाय ने उसे अपने पास बुलाया और अपने बड़े शरीर से उसे ढक लिया ताकि वो भीग न जाए। कुछ दिनों बाद गाय बीमार पड़ गई। वो उठ नहीं पा रही थी। बिल्ली ने इधर-उधर जाकर लोगों को बुलाया। गांव वाले आए और गाय को दवा दिलाई। गाय ठीक हो गई। दोनों फिर से खुश रहने लगे। इससे हमें सीख मिलती है, सच्चे दोस्त मुश्किल समय में एक दूसरे की मदद करते हैं।